हेलो गाइज, बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक 250 ग्राम मैदा, और 250 ग्राम मैदे में से मैं हाफ मैदा इसमें बर्तन में डाल रही हूँ, और एक खाने वाला सोडा इसमें मैं मिला देती हूँ। थोड़ा थोड़ा पानी करके इसे एक स्मूथ सा पेस्ट बनाना है, हमें स्मूथ सा गोल बनाना है ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे, थोड़ी सी गाँठें ना रहे। फिर अच्छे से गोल के इसके मैं ओवरनाइट के लिए यहाँ पर मैं ढक के रख देती हूँ। छोटे ही फॉइल पेपर का टुकड़ा फाड़ लीजिएगा और उसमें ओवरनाइट के लिए इसको ढककर रख दीजिएगा। अब मैं दूसरे दिन इसको संभाल रही हूँ, हमारा जो गोल बनाया था वो परफेक्ट बना है कि नहीं। तो आप ध्यान से देख सकते हैं, मैं छोटे छोटे बबुले आपको दिखाई दे रहे होंगे। इसमें छोटे छोटे बबुले हैं, इसका मतलब ये है कि ये हमारा जो हमें गोल बनाया था बहुत अच्छा और परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। तो मैं आपको दिखाना भूल गई थी, इसमें मैंने थोड़ा सा बेसन भी डाला है, और जो हाफ मैदा रह गई थी हमारी कल, वो भी इसमें मैंने मिला दी है। एक साथ ध्यान रखना कि एक साथ हमें सारी मैदा इसमें नहीं डालनी है, नहीं तो अपना गोल बिल्कुल भी परफेक्ट बनकर तैयार नहीं होगा। ये देख सकते हैं कि ये कलर जो आ रहा है इसमें है बेसन का कलर। बेसन मैंने आपको दिखाना भूल गई थी, 1 चम्मच भर में इसमें डाला है बेसन। बेसन से बहुत अच्छा टेक्सचर आता है, आप भी बना के कभी देखिए, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो देख सकते हैं कि हमारा जो गोल बना है वो एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। मैंने यहाँ पर कड़छी पे लाइन भी निकाल कर दिखाई है आपको। मैं यहाँ पर ले ली तो 1 गिलास चीनी, और इसका 1 गिलास चीनी ली है तो इसका हाफ गिलास मैं लूँगी यहाँ पर पानी। पानी डालने के बाद मैं इसमें जला देती हूँ गैस को। ये फिर मैं रख देती हूँ ये पतीला गैस के ऊपर। थोड़ा सा डाल दिया है मैंने इसमें फूड कलर, क्योंकि कलर दिखता है तो कोई भी चीज़ हो वो बहुत अच्छी लगती है। मैं यहाँ पर बना रही हूँ जलेबी। आपको समझ में आ गया कि यहाँ पर मैं जलेबी बना रही हूँ। मैंने सबसे पहले डाला बोतल में देखो कितनी अच्छी शेप आ रही है जलेबी की। उसके बाद में मैंने ये पन्नी ले ली है, पन्नी में डालकर यह बना रही हूँ तो अच्छी शेप नहीं आ रही है, लेकिन शेप पर बताइए ये टेस्ट में बहुत अच्छी बनकर तैयार हुई थी। कभी आप भी घर में बना के देखिए, बहुत टेस्टी बनी थी कि जैसे बाजार की होती है ना, बिल्कुल वैसे ही बनी थी। शेप में तो होती है टेढ़ी टेढ़ी कैसी बना ले, लेकिन टेस्ट में बहुत अच्छी होनी चाहिए। तो मैंने ये सभी जलेबी यहाँ पर बनाकर तैयार कर दी थी। देखो हमारी जलेबी कैसे बनकर तैयार हुई है। लेकिन आप अगर मेरी जलेबी को देखेंगे ना तो आप ये नहीं कहेंगे कि आपने घर पे ही बनाई है। सभी को मैं बाद में थाली में रखकर दिखा देती हूँ कि बहुत अच्छी बनकर तैयार हुई थी। सभी ने जलेबी खाई और बहुत अच्छी बताई। तो आप भी खाइए, बनाइए घर पे, और बाजार की चीज़ों से बचे। बाय बाय, टेक केयर। अगर हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब एंड शेयर करें। बाय बाय।